हेलो एवरीवन, आज की हमारी ये वीडियो डेडिकेटेड है गेम लवर्स एंड वीडियो एडिटर्स के लिए। जस्ट लुक एट दिस पीसी, दिस इज रियली अमेजिंग। वेल, हमारी ये वाली वीडियो 3 पार्ट्स में डिवाइडेड होने वाली है, जिसमें पहले पार्ट में हम आपको बताएंगे कि इसको बिल्ड करने के लिए इसमें क्या क्या कंपोनेंट्स ऐड किए गए हैं। उसके बाद सेकेंड पार्ट में हम आपको बताएंगे कि ऐसा पीसी आप अपने लिए कैसे बिल्ड कर सकते हैं। एंड इन लास्ट थर्ड पार्ट मीन्स इन द एंड we will tell you कि अगर आपको प्री बिल्ड पीसी लेना हो तो आप कैसे और कहां से अपने लिए इसे ले सकते हैं। वेल, ये एक प्री बिल्ड पीसी है, सो लेट अस स्टार्ट विद द कंपोनेंट्स इंट्रोडक्शन। इसमें CPU लगा है Intel Core i5 11th जनरेशन, जिसका मॉडल नंबर है 11400F। इसमें 6 कोर्स हैं एंड 12 थ्रेड्स हैं। Speed is up to 4.4 GHz and cache is 12 MB। जिस मदरबोर्ड पर ये CPU लगा है वो है MSI A Pro, मॉडल नंबर इज H510M। इस बोर्ड में आपको मिलते हैं 4 USBs of 2.0 Type A and 2 USBs of 3.2 Generation 1 Type A, एक HDMI 2.0 पोर्ट, एक VGA पोर्ट, डिस्प्ले पोर्ट ऑफ 1.4 अप टू 3200 MHz DDR4 मेमोरी सपोर्ट इसमें है। इसमें लगे मदरबोर्ड को पावर मिल रही है Corsair VS500 80+ ब्रॉन्ज रेटेड 500 वोल्ट्स पावर सप्लाई से। एंड स्टोरेज के लिए इसमें 2 ऑप्शंस हमने ऐड किए हैं। फर्स्ट इज द SSD which is Crucial P2 500 GB 3DN and NVMe PCIe M2, and second is WD Blue 3.5 inches 1 terabyte SATA internal hard disk drive with 7200 RPM। इसमें टोटल रैम हमने इंस्टॉल की है of 16 GB। There are 2 sticks of 8 GB RAMs which is XPG Spectrix D50 DDR4। और इसमें जो GPU लगा है वो है फ्रॉम द ब्रांड MSI which is MSI GTX 1050 Ti dual fan of 4 GB GDDR5। एंड जिस कैबिनेट में ये सब कुछ असेंबल्ड है वो है फ्रॉम द ब्रांड ANT eSports, मॉडल नंबर इज ICE 130AG मिड टावर गेमिंग कैबिनेट। अब चलते हैं वीडियो के सेकंड पार्ट में, जहां आप ये जानेंगे कि आप अपने लिए ऐसा पीसी बिल्ड कैसे कर सकते हैं। देखिए, अपना पीसी अगर आपको खुद बिल्ड करना है तो आपके पास 2 ऑप्शंस हैं, लेकिन इसके लिए आपको कंप्यूटर्स की इंटरमीडिएट लेवल की नॉलेज चाहिए ताकि आप खुद अपना पीसी रेडी कर सके। फर्स्ट ऑप्शन इज वो सारे कंपोनेंट्स जो इस पीसी में लगे हैं उन सभी के लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। आप उन्हें ऑर्डर कीजिए, अपने घर पर मंगवाइए और आप खुद उसे असेंबल करके अपना पीसी रेडी कर लीजिए। एंड सेकंड ऑप्शन ये है कि आप अपने घर के नियरेस्ट कंप्यूटर्स के मार्केट में जाकर अपने लिए बिल्ड करा सकते हैं एक ऐसा पीसी जिसमें सारे कंपोनेंट्स आपको डिफरेंटली परचेज करने होंगे। आपको उन्हें घर लाना होगा और उन्हें आपको असेंबल करना होगा, विच इज टू हेक्टिक एंड बोरिंग एट द सेम टाइम। अब वीडियो के थर्ड पार्ट, जो कि उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट है जिसके पास कंप्यूटर्स की ज्यादा नॉलेज नहीं है लेकिन वो चाहते हैं एक गेमिंग या फिर एडिटिंग पीसी बिल्ड करना। वेल, आप इंडिया में कहीं से भी अपने घर पर बैठकर अपने लिए पीसी बिल्ड करा सकते हैं फ्रॉम lebio.in। आप जब वेबसाइट विजिट करेंगे तो आपको मल्टीपल प्री बिल्ड पीसीज देखने को मिलेंगे। आप डायरेक्टली वहां से ऑर्डर कर सकते हैं और अगर आप कुछ और कस्टमाइजेशंस चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। और इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉल करके या फिर मैसेज करके आप बाकी डिटेल्स के बारे में भी जान सकते हैं। एंड द नंबर इज 9311132838। वेल, अगर आप गेमर बनना चाहते हैं या फिर आपका एडिटिंग का काम है और आपको एक पीसी की रिक्वायरमेंट है तो lebio.in से आप नॉलेज लेने के साथ साथ अपना पीसी भी बिल्ड करा सकते हैं और डिलीवरी सीधा आपके घर पर ही होगी। घर बैठे सब कुछ, जस्ट इजी पीजी। सारे डिटेल्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगे। डू चेक देम एंड स्टार्ट बिल्डिंग योर ओन गेमिंग मशीन। सो दिस इज इट फॉर दिस वीडियो। डू टेल अस अबाउट योर एक्सपीरियंस व्हाइल विजिटिंग lebio.in।
जल्द आपसे मुलाकात होगी एक और ऐसी ही नई वीडियो में बहुत सारे प्रोडक्ट रिव्यूज के साथ। वेल, दिस इज दिव्या फ्रॉम टेक्निटी स्टूडियो। सी यू सून। टिल देन, गुड बाय, टेक केयर।